गुड आफ्टरनून एवरीवन। We will take one more numerical based on the Buckingham Pi theorem. Then we'll finish the topic Buckingham Pi theorem. Okay, everyone, are you all ready? Yesterday we solved two numericals. I have given you one numerical homework also. Have you solved that numerical, everyone? Have you solved that numerical, everyone? Vaishnavi, have you solved that numerical? Girish? Yes, sir. Okay, that type of numerical that. In this, you have to prove the equation. They will provide you an equation. You have to prove that equation. Correct? So, we'll start that numerical. Please note down the questions. Please note down the question, everyone. I have given in the chat box. Everyone, please note down that question. Please send again. I put the question in. Okay, I will send the question. Okay. Equation is not coming correctly. So I will write that equation on the board. V equals to under root of 2gh function of d by h comma mu upon rho v h. Well, this is the equation. It is not getting paste easily. So I've written that equation on the board. Please take this question.
Then students, should we start? Should we start? Yes, sir. Okay. Please read the question for me. Any one of you, please read the question. Using Buckingham's Pi theorem, show that the velocity through a circular orifice is given by V equals to under root of 2gh function in bracket d by h comma mu upon rho vh, where h equals to head causing flow, d is diameter of orifice, mu is coefficient of viscosity. Rho is mass density and g is acceleration due to gravity. Okay. Then? Yes, sir. Right, beta? So velocity is function of these all terms. Barabar, these all variables. Correct, beta? Kiska was a Vaishnavi thi na, sahib? Kaun? Neha, sir. Kanishka. Neha, okay. Abhi awaaz naam nahi dikh raha na uske liye. Okay. Velocity is the function of h, d, mu, rho, g. Correct? Next step kya rahega? We'll put this function over here and put this variable over here. V, h, d, mu, rho, g equals to 0. Number of variables kitne hoge students? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Number of fundamental terms kitne rehte? 3. Always fixed. Number of pi term kitne ho jayenge students? Number of pi term hota n minus n. तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा सिक्स माइनस थ्री, आंसर आ जाएगा थ्री. करेक्ट. सो कितने पाई टर्म्स बनेंगे स्टूडेंट्स? तीन बनेंगे, पाई वन, पाई टू, पाई थ्री. नेक्स्ट स्टेप, सिलेक्शन ऑफ रिपीटिंग वेरिएबल. बराबर, रिपीटिंग वेरिएबल्स देखो स्टूडेंट्स, एज पर रूल्स देयर शुड नॉट बी any of the dependent variable, matlab v nahi aa sakta, dependent hai, because ye dekho dependent hai, barabar. Second, there should be one geometric property. Geometric mein kya kya ho sakta hai? D ho sakta hai, h ho sakta hai, l ho sakta hai, barabar. So aapke upar hai, ya to aap h bhi ko le sakte ho, d ko le sakte ho, ya l to diya hi option mein. Do option hai, h ya d. I will take h. Agar aapne students d liya to problem kya hoga, main bata deta hu. This is a hands proof numerical, matlab aapko v ke sath, dhyan se dekho टर्म्स कैसे रहते हैं. अगर आपको आंसर अगर याद होगा, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा, तो पाई वन शुड बी फंक्शन ऑफ पाई टू कॉमा पाई थ्री. ऐसा ही रहता है कुछ स्टूडेंट? हाँ ना, मैं जवाब दे दो प्लीज. लास्ट का फाइनल आंसर उल्टा सोचो, उल्टा. हाँ बोल दो या ना बोल दो. ना तो ना बोल दो, ऑब्जेक्ट करो मेरे साथ. ठीक है, करेक्ट. तो मतलब लास्ट जो आंसर रहेगा दैट विल बी पाई अंडर रूट ऑफ 2gh. हाँ ना, मैं जवाब दे दो सर. ऐसा ही रहेगा. हाँ सर. हाँ सर, बराबर बेटा. बराबर, मतलब इतना क्लियर है कि जो भी पहला पाई टर्म रहेगा उसके नीचे एच आना चाहिए. करेक्ट. हाँ, यस सर. यस. सो व्हाट विल हैपन इफ यू सिलेक्ट डी एज द रिपीटिंग वेरिएबल? जब आप डी सिलेक्ट कर लोगे रिपीटिंग वेरिएबल स्टूडेंट, तो आपको नीचे अंडर रूट में डी आएगा. हाँ ना, मैं जवाब दे दो. यस, आपको डी आएगा, बराबर. लेकिन अगर आपने एच सिलेक्ट किया तो आपको रिपीटिंग वेरिएबल में एच आ जाएगा. सोच रहे हो मेरा दिमाग सोच रहे मैं क्या बोल रहा हूँ? व्हाई आई एम सेइंग सिलेक्ट एच एज अ रिपीटिंग वेरिएबल नॉट डी? मैं डी क्यों ना बोल रहा हूँ? अगर ये सब नहीं रहता, अगर ये इक्वेशन प्रूफ करना नहीं रहता, ओनली क्वेश्चन देते एंड दे विल आस्क टू सॉल्व द न्यूमेरिकल बाय बकिंगम पाई थ्योरम, तो नो इश्यू एट ऑल. आप डी लो एच लो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. बट इट इज अ प्रूफ न्यूमेरिकल, आपको प्रूफ करना है. दैट्स व्हाई यू आर सिलेक्टिंग एच नॉट डी. रीजन समझा? बिकॉज नीचे आपको एच आना चाहिए, नहीं कि डी. समझा बेटा? समझा इमरान? इमरान चलो, आई विल स्टार्ट राइटिंग द पाई टर्म्स. पाई वन ब्रैकेट ओपन, पाई वन इक्वल्स टू ब्रैकेट ओपन, रिपीटिंग वेरिएबल्स लिख लेंगे स्टूडेंट्स. क्या क्या रिपीटिंग वेरिएबल हमने सिलेक्ट किया? एक एच को कर रहे हैं हम लोग, दूसरा रिपीटिंग वेरिएबल्स
दूसरा रिपीटिंग वेरिएबल्स क्या होना चाहिए स्टूडेंट्स? एक्सीलरेशन होना चाहिए, एक्सीलेशन होना चाहिए। तो क्या मैं एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी को काउंट कर सकता हूँ? हाँ ना, मैं जवाब दे दो। इट इज ऑल्सो एन एक्सीलेशन होली ना, बराबर। एंड थर्ड रो को कर लेता हूँ या म्यू को कर लेता हूँ, बराबर। म्यू को करता हूँ। सर आपने म्यू को क्यों किया? क्वेश्चन आना चाहिए आपके माइंड में, सर आपने म्यू को क्यों किया? आपके माइंड में आ रहा है क्वेश्चन, सर इंस्टेड ऑफ दैट यू कैन सिलेक्ट म्यू रो ऑल्सो ना, व्हाई यू हैव सिलेक्टेड म्यू नॉट रो? रीजन बता सकता है कोई? एक वैलिड रीजन है सर, उसमें दिया हुआ है, उसमें दिया हुआ है, बराबर बराबर। तो आप दोनों को सिलेक्ट कर सकते हो, आपके ऊपर है, रो को करो म्यू को करो, दोनों चलेगा। तो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ रो को, म्यू को भी कर सकते हो। प्रॉब्लम क्या होगा मैं तुमको बताऊंगा जब सम स्टार्ट करूंगा, तब देखते हैं। तो मैंने एक को सिलेक्ट किया एच, दूसरा सिलेक्ट किया मैंने जी, और तीसरा सिलेक्ट किया मैंने म्यू, करेक्ट। तीन बार लिखना है क्योंकि पाई टर्म तीन आया है। तो ये पाई वन हो गया, ये पाई टू हो गया, ये पाई थ्री हो गया। ब्रैकेट ओपन एच कॉमा जी कॉमा रो, रिपीटिंग नाम है तो रिपीट होगा बार बार, एच कॉमा जी कॉमा रो कॉमा। बच कौन से गए टर्म? एक दो तीन, तीन बच गए, तीन इक्वेशन है, तीनों में एक एक लिख देंगे, वी डी और म्यू। समझा? यहां तक क्लियर है? हेलो, एक मिनट, हेलो हेलो, ओके ओके ओके। ए बी सी, ए बी सी, ए बी सी, वी डी म्यू, बराबर। यहां तक क्लियर है? पाई वन पाई टू पाई थ्री, तीनों टर्म्स रेडी हो गए। नाउ वी विल स्टार्ट सॉल्विंग द न्यूमेरिकल फॉर फर्स्ट पाई टर्म। फॉर फर्स्ट पाई टर्म एल जीरो एम जीरो टी जीरो इज इक्वल्स टू एच का डायमेंशन क्या हो जाएगा स्टूडेंट? एल हो जाएगा, एल रेस टू ए, ब्रैकेट ओपन, जी का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर बी हो जाएगा, सी का केजी पर मीटर क्यूब, एम एल रेस टू माइनस थ्री हो जाएगा, और वी का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मीटर पर सेकेंड। हेलो, हाँ स्टूडेंट्स आवाज आ रहे हैं? हेलो, यस सर, ओके ओके, सब करेक्ट है स्टूडेंट्स? कुछ भी प्रॉब्लम नहीं? हाँ ना, मैं रिप्लाई दे दो। ओके आगे बढ़ता हूं मैं। पावर ऑफ, पहले क्या लिख दू? एल लिख दू? एल नहीं लिखता, मेरी मर्जी, एम लिखता हूँ। जीरो, पावर एम को जीरो है, इधर एम है नहीं, इधर एम नहीं, इधर एम है, सी आ जाएगा, इक्वल्स टू सी, कुछ भी नहीं है, सी इक्वल्स टू जीरो, प्रूफ्ड। आगे बढ़ता हूं मैं, पावर ऑफ टी ले लेता हूँ, जीरो इज इक्वल्स टू, इधर एल नहीं, इधर टी माइनस टू बी है, माइनस टू बी, इधर कुछ नहीं है, इधर माइनस वन है सिर्फ, देयरफॉर इस साइड ले लेता हूँ, प्लस टू बी इज इक्वल टू माइनस वन, बी इज इक्वल टू माइनस वन बाई टू, पावर ऑफ एल, जीरो इज इक्वल टू ए प्लस बी माइनस थ्री सी प्लस वन, बराबर। आई गॉट द वैल्यू ऑफ सी एंड बी, आई विल सब्स्टिट्यूट ओवर हियर, ए इज इक्वल टू बी विल बी माइनस हाफ, सी विल बी जीरो,
प्लस वन, प्लस वन माइनस हाफ, प्लस वन माइनस हाफ, जीरो इज इक्वल्स टू, जीरो इज इक्वल्स टू प्लस हाफ प्लस ए, ए इज इक्वल टू माइनस हाफ. करेक्ट है स्टूडेंट्स, आपको भी यही आया? करेक्ट है. ओके लास्ट है, आई विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ओवर हियर. पाई वन इज इक्वल टू एच रेस टू ए, ए इज माइनस हाफ, जी रेस टू बी, बी इज माइनस हाफ. रो जीरो है, जो चीज जीरो है उसको लिख के मतलब नहीं, वेस्टेज ऑफ टाइम मनी पैसा सब बराबर. वी बच्चा क्या, पाई वन इज इक्वल टू पाई अपॉन अंडर रूट ऑफ जी और एच, ये सॉरी वी है, वी डन. थोड़े थोड़े अपने मंजिल के करीब है हम स्टूडेंट्स, सिर्फ टू छोड़ के अंडर रूट जी एच आ चुका है, पाई वन रेडी हो चुका है अपना. हाँ ना, मैं जवाब दे दू? यस सर. ओके बेटा, हियर वी कंप्लीट विद फर्स्ट पाई टर्म, ऐसे दो बार और करना है फॉर पाई टू और पाई थ्री. राइट, पाई टू चालू करूंगा मैं, शुड आई इरेज दिस, शुड आई इरेज दिस? ओके, आर यू कॉपिंग दिस, यू आर नॉट सॉल्विंग बाय योर ओन? सर जस्ट चेकिंग द आंसर्स. ओके ओके ओके, सो आई विल कीप द आंसर्स ओनली. Should I raise these steps? Yeah? No reply? I've kept the answer over here. Okay, now we'll proceed further with the second step for second pi term. एच जी रो कॉमन है, सिर्फ लास्ट का चेंज हो जाएगा, डी, डी के लिए एच एल हो जाएगा, डी नथिंग बट डायमीटर, डायमीटर का यूनिट मीटर, मीटर की वजह से लेंथ आ गया, उसको नहीं लाना. ओके नेक्स्ट आगे बढ़ते, पावर ऑफ एम, जीरो इज इक्वल टू प्लस सी, सी जीरो आ गया. पावर ऑफ टी, पावर ऑफ टी क्या हो जाएगा स्टूडेंट, जीरो इज इक्वल टू माइनस टू बी, ओ माय गॉड बी भी जीरो आ गया, शिट काफी इजी सम हो गया. पावर ऑफ एल, जीरो इज इक्वल टू ए प्लस बी माइनस थ्री सी प्लस वन. प्लीज चेक करो ये गलत है क्या, मेरे को ऐसे लग रहा है गलत है, प्लीज चेक करो गलत है क्या, माइनस बराबर है, करेक्ट है, बराबर है ना, राइट है सर, मालूम है मेरे को, मालूम है मेरे को, मैं देख रहा था कितने लोग एक्टिव है. पाई टू इज इक्वल टू एच रेस टू ए माइनस वन, जी रेस टू बी, नहीं लिखता हूँ, टाइम पास होगा, रो नहीं लिखता हूँ, डायरेक्ट डी लिख देता हूँ स्टूडेंट्स. डी कितना है, डी तो डी ही रहेगा, तो पाई टू इज इक्वल टू डी बाई एच, अपने मंजिल के करीब हो स्टूडेंट, देखो मेरी मंजिल मिल रही है मेरे को. हाँ ना, मैं जवाब दे दो, हाँ सर मिल रही है. स्टूडेंट्स हाँ बेटा, चलो अब थर्ड आइटम चालू करेंगे. शुड आई रेज दिस कि आंसर वेरीफाई कर रहे हैं? एक रिप्लाई दो तो मैं आगे बढ़ू. यस सर. ओके बेटा, सही रेज. आप ऑर्डर दोगे तो मैं इरेज करूं. ओके चलो आगे बढ़ते हैं फॉर थर्ड आइटम. थर्ड आइटम स्टूडेंट्स, व्हाट शुड आई राइट ओवर हियर? एनीवन? नेहा, कनिष्का, महिमा, जश, गिरीश, अनीश, एम एल माइनस वन टी माइनस वन, एम एल माइनस वन टी माइनस T minus one. T minus one. One.
ओके बेटा ओके चलो पावर ऑफ एम जीरो इक्वल्स टू माइनस सी प्लस वन सी इज माइनस वन पावर ऑफ एल जीरो इज इक्वल्स टू ए प्लस बी माइनस थ्री सी माइनस वन पावर ऑफ टी जीरो इज इक्वल्स टू माइनस टू बी माइनस वन टू बी इज इक्वल टू माइनस वन बी इज इक्वल टू माइनस वन बाई टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ओवर हियर जीरो इज इक्वल टू ए माइनस वन बाई टू माइनस ऑफ माइनस बिकम प्लस थ्री माइनस वन क्या बोलता है कैलसी थ्री फाइव बाई टू बोल रहा है क्या बोल रहा है देखो जरा ये तीनों को ऐड करो कितना बोल रहा है कैलसी माइनस थ्री बाई टू ए इक्वल्स टू माइनस थ्री बाई टू साबाश बेटा साबाश साबाश माइनस थ्री बाई टू आई विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ओवर हियर पाई थ्री इज इक्वल टू एच रेस टू ए माइनस थ्री बाई टू फिर उसके बाद क्या बचेगा क्या है जी है जी के साथ बी है बी को क्या है माइनस हाफ है ना माइनस वन बाई टू रो को सी है सी को माइनस वन एंड म्यू है क्या बचेगा पाई थ्री इज इक्वल टू म्यू अपॉन म्यू अपॉन एच रूट जी और म्यू रो सॉरी रो पाई थ्री इज इक्वल टू म्यू अपॉन रूट एच जी और यहां बचेगा रो और एक एच बराबर देखो ये टर्म बचेगा बराबर पाई थ्री में बचेगा म्यू रूट एच जी म्यू रो और एच म्यू ऊपर अभी देखो ध्यान से देखना स्टूडेंट्स मैं कुछ तो करूंगा पाई वन मेरे को बता दो ना कितना था पाई वन क्या था वी वन अपॉन अंडर रूट ऑफ जी एच था हाँ ना मैं रिप्लाई दे दो यस सर यस सर यस सर मल्टीप्लाइंग दिस टर्म विद मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय वी थोड़ा सा मैं स्टूडेंट्स ये कर रहा हूँ मैनिपुलेट कर रहा हूँ क्वेश्चन को करेक्ट मैनिपुलेट करता हूँ कैसे देखो जरा पाई थ्री इज इक्वल टू म्यू अपॉन रो रो एच वी इंटू वी अपॉन अंडर रूट एच जी मैंने क्या किया स्टूडेंट्स ये वी को इधर ही रखा ये वी को इसके अंदर ले लिया ये तीनों टर्म साथ में ले लिए और ये इसको इसके नीचे रख दिया सिर्फ एडजस्टमेंट किया मैंने कुछ भी नहीं किया बस आगे पीछे लिखा आना मैं जवाब दे दो यस यस ओके पाई थ्री इज इक्वल टू म्यू अपॉन रो एच वी इंटू पाई वन फ्रॉम यहां से या वी नो फ्रॉम यहां से या वी नो करवा दो ना कंट्रोल नहीं करो गूगल करो ना गूगल क्यों भी नहीं है ये साला कुछ खुद नहीं जाएंगे दो पिज्जा खाएंगे कम से कम यस स्टूडेंट शुड आई प्रोसीड फर्दर ओके बेटा ओके पाई वन इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ पाई टू कॉमा पाई टू पाई वन इज v upon under root of gh is equal to function of pi 2 is d by h pi 3 is mu upon rho h dot pi 1 yeah correct hana main reply de do yes sir
Yes, sir. V is equals to under root of GH function of D by H comma mu upon rho VH into pi 1. V is equals to under root of 2GH function of D by H comma mu upon rho VH. Pi 1 should come right, students. That is nothing but under root of 2GH. ये अंडर रूट ऑफ 2GH यहाँ बाहर जाएगा तो 2 अंडर रूट 2GH हो जाएगा, अंडर 2 अंडर रूट 2GH हो जाएगा, 2 2GH हो जाएंगे, बराबर। तो ये बन जाएगा आपका ये, और v जो रहेगा कांस्टेंट रहेगा, तो उसको रिप्लेस कर देंगे। ये आपका इक्वेशन रेडी हो गया, जो जरूरत है प्रूव कर दिया। और एक सिंपल लॉजिक बोलूं जिसको नहीं समझा रहा है, pi 1 is function of pi 2, pi 3. हाँ ना, मैं जवाब दे दो। Yes sir. बराबर। V ये pi 1 की वैल्यू, हाँ ना, मैं जवाब दे दो। हाँ sir. Function pi 1, pi 2 की वैल्यू बोलो क्या है? D by H है। Pi 3 की वैल्यू बोल दो क्या है? Mu by rho VH into pi 1. 1. बराबर। आगे बढ़ता हूँ। इस स्टेप को मैंने इधर भेज दिया। हाँ सर। यस ओके। इस स्टेप को मैंने इधर भेज दिया, बराबर। सेम रखा, सेम रखा। कुछ प्रॉब्लम यहाँ तक? नो सर। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? नो। ओके। आई हैव रिमूव्ड दिस पाई वन। पाई वन की वैल्यू कितनी थी? वी अपॉन अंडर रूट ऑफ जी एच, बराबर। pi 1 की वैल्यू है v अपॉन अंडर रूट जी एच, करेक्ट। सो ये pi 1 टर्म को मैं यहां ले रहा हूं, बराबर। मतलब इन शॉर्ट व्हाट आई एम डूइंग, v तो कॉमन रखूंगा, अपॉन अंडर रूट ऑफ जी, ये जी एच यहां आ जाएगा डिवाइड में, बिकॉज इक्वल है तो डिवाइड में आ जाएगा, करेक्ट। और ये मल्टीप्लाई होके 2GH हो जाएगा। बस ये v टर्म को हम नेगलेक्ट कर देंगे, बिकॉज उसका डिपेंडेंट वेरिएबल है, और ये अंडर रूट जी एच यहाँ का जो रहेगा वो यहाँ मल्टीप्लाई होके अंडर रूट 2GH हो जाएगा। या वो भी नहीं समझेगा? हाँ बोल लो। सब मल्टीप्लाई होके रूट हटेगा 3? नहीं नहीं नहीं, एक्चुअली हम लोग क्या कर रहे हैं ना, 2GH प्लस 2GH, एक्चुअली हम लोग 2 2GH करना है। इन शॉर्ट जो प्रूफ है ना, इन शॉर्ट ये जो प्रूफ है ना, ये लेके आना है बस, और कुछ नहीं। जो प्रूफ बोला है वो प्रूफ लेके आओ। तुमको एग्जैक्ट चाहिए तो फिर मेरे को उसका इक्वेशन सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा। करके दिखाओगे इक्वेशन सॉल्व? इक्वेशन सॉल्व करके दिखाओ स्टूडेंट्स। ओके ठीक है, मैं इक्वेशन सॉल्व कर देता हूँ, एक मिनट। Multiplying with constant do not change the character of pi term. बंसल क्या कर रहे हैं स्टूडेंट्स, लिसन हियर। इफ यू रिफर बंसल पेज नंबर 571, बंसल का अगर 571 पेज का रिफर करोगे आप, v अपॉन अंडर रूट ऑफ 2gh इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ dyh कॉमा mu rho vh डॉट pi 1। अब बंसल का 571 पेज नंबर रिफर करना, ठीक है। और उसके बाद उसने क्या बोला है, यू आर रिप्लेसिंग दिस pi 1 विद 2gh, इतना उसने डायरेक्टली लिखा है। अगर आप बंसल का 571 पेज नंबर, मैं डायरेक्ट बोल रहा हूँ, पेज नंबर 571, 571 सेम न्यूमेरिकल है, उसने तो डायरेक्टली ये पॉइंट से डायरेक्टली उसने हैंस प्रूफ वाला स्टेप्स ले लिया है।
replacing the pi 1 term with under root of 2gh. बस इतना लिख दिया उसने, ठीक है? फिलहाल देखो, इतना याद रखो, you are replacing this pi 1 term and you are writing over here 2gh. जो प्रूफ में बोला है उसने वो प्रूफ लेके आना है, बस और कुछ नहीं. एग्जैक्ट इक्वेशन चाहिए तो मैं सॉल्व करके आपको मैं बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है? फिलहाल इतना याद रखो, ठीक है? अगर सपोज ये न्यूमेरिकल आपको, अगर सपोज ये न्यूमेरिकल आपको हैंस प्रूफ का नहीं रहता, देन एट दैट टाइम व्हाट यू हैव टू डू, आपको डायरेक्टली यहां तक ये जो वैल्यू है ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना पड़ता है यहाँ पे, और वी का एक इक्वेशन बना के छोड़ देना पड़ता है, और कुछ नहीं करना पड़ता इसके अंदर, ठीक है? एक सम आपको मैं होमवर्क दे देता हूँ. आवाज आ रहा है मेरा? ओके. एक सम आपको मैं होमवर्क दे देता हूँ इसी टाइप का, वो आप प्रैक्टिस करना एक बार. सर आपने जो लास्ट टाइम एक होमवर्क को सम दिया था ना, फाइंड द फॉर्म ऑफ इक्वेशन फॉर डिस्चार्ज, उसमें एक डाउट है मुझे. हाँ पूछो, क्या डाउट आ गया? सर उसमें है कि Q डिपेंड्स ऑन द सेंट्रल एंगल ऑफ द नॉज, तो Q का मतलब डायमेंशन लेस है ना, तो 0-0 आता है, मतलब पावर ऑफ m, पावर ऑफ l और पावर ऑफ t. तो लास्ट आंसर लिखने वक्त मतलब क्या करने का वो नहीं समझा. सर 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 उसमें आपने जो सम दिया था ना, उसमें अल्फा का क्या है, मतलब डायमेंशन क्या है अल्फा का, जो अल्फा है ना डायमेंशन, डायमेंशन लेस यार. हाँ तो डायमेंशन लेस है तो जीरो ही आएगा ना सर डायरेक्ट. हाँ भाई. हाँ लास्ट आंसर लिखने वक्त डायरेक्ट अल्फा ही लिखने का क्या? लास्ट आंसर लिखते वक्त डायरेक्ट अल्फा नहीं समझा? अच्छा अल्फा में आंसर आया आपको, एक्सीलरेशन का अल्फा? नहीं नहीं एक्सीलरेशन का नहीं सर, वो एंगल का अल्फा बोल रहे हैं. एंगल दिया है ना आपने सर? हाँ, एंगल, एंगल का. ओके एंगल, एंगल का m0 l0 t0 सब जीरो रहेगा. हाँ तो सर उसके टर्म में, हाँ उसके टर्म में ही लिखने का, बिकॉज़ वो जो लास्ट रहेगा अल्फा आपका वो कांस्टेंट रहेगा ना, कांस्टेंट है ना वो. आई थिंक सो पाई 3 या पाई 2 में बना रहेगा आपका, आ रहेगा तो पाई 2 अल्फा अपॉन 2 रहेगा, करेक्ट? उसके टर्म में बनेगा. क्वेश्चन बैंक क्लासेस ए जो आपका क्लास का क्वेश्चन बैंक है ना अपना, ये कॉलेज का रवि सर जो क्वेश्चन बैंक लिखा है वो वाले उससे, ठीक है? क्लास के ग्रुप पे आया रहेगा आपको वो वाला क्वेश्चन बैंक, आपको सॉल्व करना है क्वेश्चन नंबर 7th or 6th or 7th, ठीक है? और ये आपको एग्जैक्ट चाहिए टर्म तो मैं पूछ लूंगा एक बार, लेकिन मेरे हिसाब से डायरेक्ट बंसल ने ही बोला है कि रिप्लेस दिस पाई टर्म विद अंडर रूट 2g टू प्रूव द इक्वेशन, ऐसा उसने डायरेक्ट बोला है, करेक्ट? तो मैंने जो था वो डायरेक्ट आपको बता दिया, ठीक है स्टूडेंट्स? विल स्टॉप ओवर हियर, अगेन वी विल मीट टुमारो, कल नहीं, हाँ कल ही है अपना सेशन 2 घंटे का मॉर्निंग में. यस सर. ओके वी विल मीट टुमारो एंड वी फिनिश दिस चैप्टर. इसके मॉडल प्रोटोटाइप्स स्टिमुलेट्स, मॉडल प्रोटोटाइप्स स्टिमुलेट्स और लास्ट का जो पार्ट बचा है वो खत्म करके ले लेंगे कल, ये चैप्टर खत्म करना अपने को. चलो बाय बाय एवरीवन.